YouTube channel. If you don't know me, my name is Muskan, and I would really appreciate if you will take a moment and subscribe to my channel. ये बोलते बोलते मैं थक गई. So yeah, today is gonna be a very busy and exciting day. We're gonna go to shopping, लेकिन बाज़ार, not the mall. आज बाज़ार जाएंगे क्योंकि ईद करीब आ रही है और बाज़ार के चक्कर लगने वाले हैं. So I thought why not make a vlog out of it and take you guys along with me. So I was just about to go to change because I'm just rocking my strangest thing hoodie as usual. So let me just go and quickly change. On की I was making a Instagram video, but I'll remove it because बाज़ार इतनी डार्क लिपस्टिक लगा के मैं कभी नहीं जाने वाली हूँ. So definitely we will use my favorite gum here, and then I'll just put it on my lips. Lipsticks are really good. If you want to see कि कौन सी lipstick है तो make sure check my Instagram. You'll get all the information there. Now I'll have to set my face with the powder again. कितना अजीब लग रहा है. I'll retouch my face again with the powder only. I'm setting my face with the L'Oreal foundation powder. ये powder में ही foundation है and it's the best to retouch your face. I'll apply lipstick from Revolution. It's in the shade Piece of Cake. It's a nice nude color. See? थोड़ा ज़्यादा यूँ हो गया. A little bit of pink. You can create your fingers. I guess for a nice lip shade you have to mix 2 or 3 eyeshades. फिर वो जाके कहीं अच्छा सा lip shade बनता है. Yeah, that's it. Dress I'm wearing this is from Satrangi. Like it was unstitched. Stitched तो को दिख रहा है. And I like the way it's stitched. बहुत अच्छी तरीके से stitch हुआ है. Look at the arms, look at the details. I really like it. Especially it's really nice. I really like the work, the details and everything. This is the dress I'm wearing. अब बाज़ार जा रही तभी तो वीडियो के लिए बाल खोले थे. I will make a bun obviously. गर्मी में आप बाल खोल के तो बाहर नहीं जा सकते. अच्छा ये पल्लुओं में कितनी लगेगी? बस ऐसे छोटी वाली जो साइड होती है वो, और अगर पूरा लगेगा चारों साइड दुपट्टा इतना महंगा नहीं, इतने की लेस नहीं. इतना ही खराब था एक साइड से. आपे सही कर दे साढ़े में सिलवाना भी साढ़े को नहीं होता. ये आ जाएगा. हम कलर देखें सही है. कमीज से यही लगना है. मैंने यहाँ से एक तरफ नहीं ये अच्छी है. कलर नहीं है भाई, देखे ना ये रेड है वो पिंक है. नहीं है पिंक कलर है ये वो. बहुत आ गई जो है मौसम फुटता आ गया. टू हॉट. कोके की बोतल पीनी है उसने. आईफोन देखो कैसे लटकाया हुआ दिखाई ना. शर्म आती है. लोगों के अंदर जा जाके बज रही है. वो देख जो वो आपका गेम ट्रक है. स्ट्रेट प्लीट्स करने हैं या वो करने हैं इस तरह की नहीं है. अब हम कहाँ जा रहे हैं गाइस? मेट्रो. वो मेरा कैमरा गंदा है.
तो जी हम राशन लेने आए हैं जो कि डिस्ट्रीब्यूट करना है रमज़ान में। तो बस अब वही रह गया, बाकी सारा काम तो हो गया। सामने ही पड़े हैं। पता है लोग कस्टमाइज भी करा रहे हैं कि ये निकाल के ये डाल दें। मिनी चक्रों में क्या पड़े चलो कुछ लेना ले, ये लेना जरूरी है, फिर ये भूल जाती है। तो मेट्रो के जो बॉक्सेस हैं वो अंदर से नहीं, वो बाहर से बन मिलेंगे। उन्होंने ऐसे बना के रखे हैं और हम यहीं से गुजर गए, हमें पता ही नहीं था। वाओ, ये डिफरेंट बॉक्सेस पड़े हैं। ये खोल खोल के क्यों रखे हैं? मामा ने कहा है। भाई इधर आ जाओ। ये देखो 30 और का ज़लज़ला है। वो कह रहे हैं गाड़ी भी हिल रही है। गाड़ी हिल रही, इतनी जोर से ज़लज़ला आया है अभी, अब जाके कहीं रुका। गाड़ियां तक हिलने लग गई थी, सब डर गए थे, सारे बाहर आ गए थे। इवन ये दरख्त भी ऐसे ऐसे हिल रहा था, हमें लगा हवा चल रही है। बिस्मिल्लाह। वो नीचे जाने दे कोई बात तेरे पास भी जगह, बाकी जो भी उधर रखवा लो 3 फ्रंट पे रख भाई, बाकी दूसरी गाड़ी में रख लेते हैं। बाकी उधर रख लेते। हाँ फ्रंट पे रख दो। पीछे मामा के साथ बैठ जाओ। ऐ चुको पाइन पाइन, तुम मेरी वीडियो खराब कर दो। सॉरी यार। भाई मैं आऊँ किस, जब मैं आऊँ मैं आती हूँ। Guys, is end of the day. I hope you guys enjoyed today's video. If you did, please don't forget to subscribe to my channel and like my video, and I will come back tomorrow with a new vlog. Until then, see ya.